अस्सलाम वालेकुम जी। ये हमारे पास बहुत ही अच्छी क्वालिटी की मशीनरी फूगू कंपनी की आ गई है दोबारा स्टॉक, और इस दफ़ा हमने ये स्पेशल क्वालिटी में ये मशीन मंगवाई है फूगू कंपनी की। ये देखें, इसके साथ ये स्पेशल क्वालिटी का होल्डर मंगवाया है और इसकी वायर बहुत लंबी है, 16 फुट लंबी है वायर, और स्पेशल क्वालिटी का हैवी होल्डर है। ये इसके साथ आपको राड भी मिलेंगे, ये वेल्डिंग करने के लिए आपको ग्लव्स भी मिलेंगे। इसके बाद ये ब्रश है, ये शीशे हैं, ये जो अर्थ वाली केबल है, ये इसका अर्थ कलम भी स्पेशल क्वालिटी का है और इसकी लंबाई भी 10 फुट इसकी लंबाई है। और ये शील्ड है, आपको पता है हम वेल्डिंग मशीनों के साथ जो एक्सेसरी आती है, जो ये लीड होती है तकरीबन 5-6 फुट वाली होती है अर्थ वाली, और होल्डर वाली 7-8 फुट होती है। लेकिन इस दफ़ा के बहुत लंबी लंबी लीडें हैं, ये 16 फुट लंबी है और होल्डर भी स्पेशल क्वालिटी का है, और ये 10 फुट लंबी है और अर्थ भी स्पेशल क्वालिटी का है, और ग्लव्स वगैरह ये दूसरी एक्सेसरी वगैरह सारी इसके साथ है। आपको पता है फूगू क्वालिटी की ये बहुत ज़बरदस्त